हॉलीवुड वाले हमें डायनासोर की आवाज कुछ ऐसी सुनाते हैं, मगर ये उनकी रियल आवाज नहीं है, बल्कि रियल आवाज तो इससे भी ज्यादा खतरनाक है जो आज मैं आपको सुनाऊंगा। लेकिन उससे पहले आपको ये समझना होगा कि लाखों साल पहले विलुप्त हो गए डायनासोर्स की आवाज का अंदाजा साइंटिस्ट कैसे लगाते हैं। तो देखो, जब भी किसी मरे हुए डायनासोर की आवाज का अंदाजा लगाना होता है तो साइंटिस्ट उसके जबड़े, स्कल के साइज और कई बार मॉडर्न एनिमल्स के कंपैरिजन से भी उसकी साउंड रिक्रिएट करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, टी-रेक्स के स्कल और गाले का स्ट्रक्चर देखकर लगता है कि उसकी आवाज बहुत हैवी और लो फ्रीक्वेंसी थी, मतलब एक डीप ग्राउल या रम्बलिंग रोअर, न कि वो चीटने वाली साउंड जो जुरासिक पार्क में दिखाते हैं। तो अब रियल आवाज सुनो।